देखो रेल का पहिया देखो कितना अच्छा से घूम रहा है। ये देखो सुपर कार। ओ इसका पहिया देखो। ओ हल्क। ओ क्या कर रहा है तू? गाड़ी को पकड़ के क्यों है? छोड़ो छोड़ो। ओए देखो दोस्तों इसका पहिया देखो सुपर कार। ओए ये तो रोबोट है दोस्तों। वाह ये देखो कैसे कर रहा है ये रोबोट कार। नो वेरी नाइस। ओए ये देखो दोस्तों कितना सुंदर डांस करने वाला रैबिट। वो इसको चालू करो। देखो दोस्तों कितना अच्छा से डांसिंग रैबिट डांस कर रहा है। अरे बेबी बॉय को आंख मार रहा है। देखो दोस्तों कितना अच्छा से आंख मार रहा है। बेबी बॉय को डांस कर रहा है। वेरी नाइस। ये देखो कितना सारा गड्डी हो खिलौना देखो। ओए ये सुपर कार को चालू करो। इसको चालू करो। ओए ओए चल गया देखो। ओए रिटर्न चलाया फिर चला गया। ओए दूसरा सुपर कार को चालू करो। ओए चला गया दूसरा सुपर कार। ओए बेबी बॉय डूब भी रहा है। इसको भी छोड़ो चलो चलो। ओए चला गया। ओए ये तो पानी में चलने वाला बोट है देखो। इसको सुपर कार चालू करो। ओए चला गया। ओए ये देखो रेलगाड़ी देखो। इसको भी चालू करो। बूम ये भी चला गया। ओए ये देखो पक्षी के ऊपर छोटा पक्षी। इसको भी चालू करो। ओए चला गया। ओए ये तो हेलीकॉप्टर। इसको भी छोड़ो। देखो इसको हवा में उड़ना चाहिए। चलो छोड़ो। गिर जाएगा। अच्छा से छोड़ो। देखो चलो इधर क्या है चलो देखते हैं। ओए देखो कितना सुंदर घर के अंदर कौन है चलो देखते हैं। ओ देखो ये घर के अंदर डॉग है। ओए हाथ काट लेगा मत दो। ओए ये देखो कितना सुंदर सुपर कार रिमोट भी है। ओ चलो इसको इधर से उधर तक चलाते हैं। चलो रिमोट को लो इसको उड़ाएंगे। चलो उड़ाओ चालू करो। देखो चला गया। फंस गया रे। रुक गया चलो। ओए देखो पहिया देखो कितना अच्छा से घूम रहा है। ये देखो 3 ढोलकिया। उसका नानी का शादी है इसलिए ढोल बजा रहा है। देखो कितना अच्छा से ढोल बजा रहा है 3 ढोलकिया। वेरी नाइस। स्पाइडरमैन क्या कर रहा हो तुम? किसको मार रहा हो? किसको टारगेट कर रहा हो? ओए ये तो पक्षी को मार रहा है। ओ ये तो गलत बात है। पक्षी को मारना नहीं चाहिए। ओए मत मारो। ओए स्पाइडरमैन गिर गया। ओए ये देखो कितना सुंदर डॉग। ये डांस करने वाला डॉग बेबी डॉग देखो। ये देखो कितना अच्छा से बेबी डॉग डांस कर रहा है। ओए गिर गया। उठाओ कोई उठाओ। देखो कितना अच्छा से डांस कर रहा है। वेरी नाइस। फिर गिर गया। ओए ये देखो ये तो डांसिंग डॉल। ये तो डांस करेगा। ये भी इसको चालू करो। चलो डांस करके दिखाओ बेबी डॉल। देखो बेबी डॉल डांस करेगा। देखो उधर मत जाओ गिर जाएगा उधर। देखो दोस्तों कितना अच्छा से डांसिंग बेबी डॉल डांस कर रहा है। दोस्तों प्लीज मेरा चैनल को सब्सक्राइब करो एंड वीडियो को लाइक करो। इसी टाइप का और भी बहुत सारे मजेदार वीडियो आपके लिए लेके आऊंगा। नो वेरी नाइस।